बिजनौर बैराज का बंदा अब लगभग पूरी तरह से सुरक्षित है। यह केवल एक तकनीकी उपलब्धि नहीं, बल्कि हजारों लोगों के जीवन और गांवों को सुरक्षित रखने की लड़ाई थी, जिसे हमने मिलकर जीता। अगर यह बंदा टूटता, तो हमारे आसपास के कई गांव इस आपदा की चपेट में आ सकते थे। पानी सिर्फ खेत नहीं, जिंदगियां बहा ले जाता। पर समय रहते उठाए गए कदमों ने इस संकट को टाल दिया। स्थानीय ग्रामीणों, बंगाली समाज, प्रशासन और सिंचाई विभाग ने जिस साहस, समर्पण और तालमेल के साथ काम किया, उसने यह सिद्ध कर दिया कि जब हम साथ होते हैं तो कोई भी चुनौती बड़ी नहीं होती। जहां हालात बेकाबू थे, वहां इंसानी हौसलों ने मोर्चा संभाल लिया। मेरा हर उस व्यक्ति को नमन जिसने अपने हिस्से की जिम्मेदारी को बखूबी निभाया, चाहे वो मिट्टी ढोता हुआ हाथ हो या फावड़ा चलाने वाला या रात भर जाग कर निर्णय लेने वाला व्यक्ति। यह जीत सिर्फ बंदे की नहीं, बल्कि पूरे क्षेत्र की जिंदगी, हमारे जज्बे और एकजुटता की है। जय मां गंगे।